নমস্কার, আপনারা দেখছেন গ্লোব নিউজ ঝাড়খণ্ড। সঙ্গে রয়েছে আমি প্রজ্ঞা, নজর রাখছি আজকের খবরে। সরাইকেলা জেলার চান্ডিল দরমা এলাকায় চাকুলিয়া শিব মন্দির নির্মাণ সমিতি কর্তৃক আগামী মহাশিবরাত্রির প্রস্তুতি সম্পর্কিত শিবমন্দির প্রাঙ্গণে মুখিয়া নরসিংহ সর্দারের অধ্যক্ষতায় একটি বৈঠকের আয়োজন করা হয়। বৈঠকে পূজা ও অন্যান্য কর্মসূচির আলোচনার পাশাপাশি সর্বসম্মতিক্রমে মেলা কমিটির পুনর্গঠন করা হয়েছে। पुनर्गठन किया गया और युवा को छोड़ दिया गया है, जिसमें हम लोग काफ़ी प्रोग्राम का आयोजन किए हैं, जैसे कि झूमर संगीत, छौ नृत्य और रात्रि प्रोग्राम में पर्दा का आयोजन किया गया है। আদিত্যপুরের সেন্ট্রাল পাবলিক স্কুলের পাশের প্লটটি তৎকালীন বিহার সরকারের চিফ টাউন প্ল্যানের কমন ইউটিলিটি স্পেস রূপে ঝাড়খণ্ড রাজ্য আবাসন বোর্ড দ্বারা চিহ্নিত করা হয়। তবে প্লটটি রবীন্দ্রনাথ মাহাতোর খতিয়ানি হিসাবে বলা হয়েছে। केस करने के बाद वो हाईकोर्ट में बोला कि हम रविंद्रनाथ महतो को पेमेंट कर चुके हैं। मेरा केस तो खारिज हो गया। मेरा दो ठो खाता था, 211 210 210 का हमारा पेमेंट नहीं हुआ था। केस खारिज हो गया। उसका बाद हमको नोटिस आया कि आप केस खारिज हो गया, वो लोग दखल लेने के लिए आए। तो हम फिर कोर्ट किया, कोर्ट जाके हम बोला हमारा तो 210 का था का पेमेंट नहीं हुआ था। तब कोर्ट में तो हम चैलेंज किया, कोर्ट डीसी को इंक्वायरी के लिए दिया, चाइबासा का डीसी को, चाइबासा का डीसी इंक्वायरी किया, ये लोग को नोटिस किया, हाउसिंग बोर्ड को, लैंड एक्विजिशन ऑफिसर को, ये लोग कोई अटेंडेंस नहीं दिया। तो डीसी हमको जमीन तो पूरा दखल दे दिया। अभी जमीन मेरा ही दखल में है। उसके बाद वो डीसी के अगेंस्ट में वो चला गया फिर हाईकोर्ट में, आवास बोर्ड डीसी का ऑर्डर को चैलेंज किया। डीसी बोलता का है जमीन तो रिलीज दिया। কোভিড গাইডলাইনের পরিপ্রেক্ষিতে প্রতি বছরের মতো এই বছর কোন রকম অনুষ্ঠানের আয়োজন করা হয়নি। প্রতি বছর বিষ্ণুপুর পোস্টাল পার্কে অনুষ্ঠান এবং আকর্ষণীয় শোভাযাত্রার আয়োজন করা হয়। তবে এই বছর শুধুমাত্র বিশেষ কিছু লোকেই এই অবসরে অংশগ্রহণ করেন। কোম্পানি পরিসরের টাটা গ্রুপের বিভিন্ন বিভাগের নেতৃত্বে কর্মচারী আধিকারিকরা জামশেদজি নসরবানজি টাটার প্রতিমাতে শ্রদ্ধাঞ্জলি নিবেদন করেন। এই সময় টাটা সন্সের এমিরেটস চেয়ারম্যান রতন টাটা, চেয়ারম্যান এন চন্দ্রশেখরন, টাটা স্টিলের এমডি টিভি নরেন্দ্রন সহ অন্যান্য কর্মকর্তারা টাটার প্রতিমাতে ফুল দিয়ে শ্রদ্ধাঞ্জলি নিবেদন করেন। The Tata Medical Hospital staff and all the people in the CSR for taking a very, very active role in not only safeguarding the workers but also the community in a significant way. And as we move forward, Tata Steel continues to do well from a business perspective and looks forward to engaging in a number of business and social activities like Tarun mentioned, whether it is in the form of parks like the Shri Dharaji Tata Park or setting up a medical college in the city and other initiatives so that we can make all our lives better and safer and healthy. Thank you all once again. এই ঘটনাটি সাতচি থানার অন্তর্গত জুবলি পার্ক গেটের কাছে ঘটে, যখন দ্রুত গতিতে স্কুটিতে করে পালানোর সময় দুজন যুবকের মধ্যে একজনকে স্থানীয় লোকজন ধরে ফেলে এবং মারধর করে। জানানো হচ্ছে যে দুইজন যুবক রেড ক্রসের কাছে একটি টেম্পো চালকের মোবাইল ছিনতাই করে পালাচ্ছিল। টেম্পো চালক চিৎকার করলে পথচারীরা তাদের ধাওয়া করে জুবলি পার্ক গেটের কাছে ধরে ফেলে। সূচনা পাওয়ার পর পুলিশ ঘটনাস্থলে পৌঁছে ওই যুবককে থানায় নিয়ে যায় এবং অপর পলাতক যুবকের সন্ধান চলছে। पब्लिक पकड़ा हुआ था, मोबाइल बरामद नहीं हुआ उसका, और गाड़ी जो है और उसके साथ ही एक जन था वो भाग गया, उसके पास मोबाइल बरामद नहीं हुआ। एक लड़का पकड़ाया है, भाग गया। कितना लोग था? दो जन थे। तो बाइक स्टार्ट किया था, मैं मोबाइल से हाथ से टांग के भागा। यही लड़का था, व्हाइट कलर का टी शर्ट देखे तो मोटरसाइकिल, दो जन भाग रहा था, उसको बोला भैया चेक कीजिए, वो दौड़ के आया, इसका पीछा किया, तब तक हम भी दौड़ते हुए यहाँ आए। উৎক্রমিত উচ্চ বিদ্যালয় জাহাতুতে শিক্ষা অধিকার অধিনিয়ম 2011 প্রকাশ্যে উল্লঙ্ঘন চলছে। নবম শ্রেণী থেকে দশম শ্রেণীতে একজনও শিক্ষক নেই। এদিকে মাধ্যমিক পরীক্ষা নিকটবর্তী এবং উচ্চ বিদ্যালয়ে 182 জন শিক্ষার্থী অধ্যয়নরত রয়েছে। জাহাতুমে 462 বাচ্চে অধ্যয়নরত হ্যাঁ, পড়াই কর রহে হ্যাঁ। শিক্ষক কে নাম পর সিরফ দো সরকারি শিক্ষক আর এক পারা টিচার, ইনকে ভরোসে চল রহা হ্যায় পুরা বিদ্যালয়।
हाई स्कूल में जो 9 से 10 तक पढ़ाई हो रही है वहाँ एक भी शिक्षक नहीं है। पिछले चार सालों से बच्चे प्राइवेट में ट्यूशन करके पढ़ाई कर रहे हैं और रिजल्ट कर रहे हैं, और यहाँ शिक्षा अधिकार अधिनियम का खुल्लम खुल्ला उल्लंघन देखने को मिल रहा है। आइए हमारे स्कूल के प्रधानाध्यापक से बात करते हैं कि क्या स्थिति है विद्यालय की। सर, क्या स्थिति है विद्यालय की? हाँ, वर्तमान विद्यालय में 462 स्टूडेंट अध्ययनरत है और यहाँ केजी से 10 तक का पढ़ाई होती है, लेकिन हाई स्कूल के लिए शिक्षक बिल्कुल नहीं है। ऐसे 6 to 8 में भी शिक्षक की कमी है और यही दिक्कत है। बच्चे लोग अभी लॉकडाउन के चलते सब बच्चे नहीं आ रहे हैं, लेकिन जब स्कूल पूरा खुल जाएंगे तो हम लोग का दिक्कत यहाँ होता है। SMDC के अध्यक्ष हैं देवानंद जी हमारे साथ हैं, बात करते हैं कि क्या दिक्कत होती है, कहाँ कहाँ आपने आवेदन दिया, क्या स्थिति है? हमारा स्कूल 2017 में अपग्रेड हुआ है, उत्क्रमित हुआ है, उसी दिन से हमारे स्कूल में उच्च विद्यालय के तो शिक्षक है ही नहीं, मध्य विद्यालय के शिक्षक का भी कमी है। अभी 3 शिक्षक है जो मध्य विद्यालय से रिलेटेड रखते हैं, उत्क्रमित हाई स्कूल से कोई टीचर है नहीं। हाल ही जनवरी महीना में आए हुए हैं 20 या 24 तारीख को, वो भी निरीक्षण करने आए थे स्कूल में, बच्चों को देख के गए, खुशी भी हुए, बोले आपका स्कूल बहुत अच्छा है, हम टीचर की व्यवस्था करते हैं। दो दिन करते आज पूरा 1 महीना हो गया, लेकिन अभी तक का शिक्षक का व्यवस्था नहीं किए हैं। लॉकडाउन के समय में भी हम लोग जिला कार्यालय जा चुके हैं और सिर्फ हम लोग को वहाँ भी आश्वासन नहीं मिलते आ रहा है, इसलिए हम लोग इस पर ठान लिए हैं अगर 15 मार्च तक शिक्षक की समस्या को दूर नहीं किया जाएगा तो हम लोग विद्यालय में तालाबंदी कर देंगे, इसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं। हमारे साथ हैं पूर्व शिक्षक जो यहाँ से सेवानिवृत्त हुए हैं निखिल मंडल जी, उनसे बात करेंगे कि क्या स्थिति है, कैसे इसको दूर किया जा सकता है। देखिए, शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत चाहतु मध्य विद्यालय उत्क्रमित उच्च विद्यालय में कम से कम 16 शिक्षक होना चाहिए और शिक्षा विभाग का अधिकारियों का बदनीयत से कि ग्रामीण क्षेत्रों का बच्चे पढ़े लिखे नहीं, उनको बर्बादी कराने के लिए सिर्फ 3 शिक्षक, दो सरकारी शिक्षक और 1 पारा शिक्षक इस विद्यालय में है। शिक्षा विभाग का अधिकारी पर बच्चे का भविष्य बर्बाद करने का आरोप में एक क्रिमिनल केस होना चाहिए। तमाम जिला से लेकर राज्य तक क्रमित उच्च विद्यालय जहतु जो हम 10 क्लास में पढ़ते हैं और मैट्रिक का परीक्षा सामने पहुंच रहा है, पढ़ाई में मतलब दिक्कत तो हो रहा है, फिर हम लोग ट्यूशन वगैरह से मैनेज कर लेते हैं और फिर थोड़ा इधर उधर से पैसा जमा करके हम लोग ट्यूशन वगैरह पढ़ लेते हैं और फिर स्कूल में पढ़ाई चल रहा है, मतलब इतना नहीं हो रहा है क्योंकि हमारा स्कूल में 3 ही टीचर है, इसी कारण मतलब पढ़ाई नहीं हो पा रहा है। और जामशेदपुर बिष्टुपुर थाना अंतर्गत धातखेड़ी ए ब्लॉक स्थित आजीज मंजिले 6 तला থেকে লাফিয়ে আত্মহত্যা করেছেন একজন বিবাহিত মহিলা। জানানো হচ্ছে যে উজমা খাতুন নামে ওই মহিলার মানসিকভাবে অসুস্থ ছিলেন। মহিলার স্বামীর বাইরে চাকরি করেন এবং স্ত্রীর চিকিৎসা করাতে জামশেদপুর এসেছিলেন, কিন্তু এর মধ্যে মহিলা বুধবার সকালে তার ফ্ল্যাটের 6 তলা থেকে লাফিয়ে আত্মহত্যা করেন। অন্যদিকে ঘটনার সূচনা পাওয়ার পরই বিষ্টুপুর থানা পুলিশ ঘটনাস্থলে পৌঁছে মৃতদেহটি পোস্টমর্টমের জন্য পাঠিয়ে দেয়। मामला ये है कि ये बीमार थी, बीमारी रूप से बहुत ज़्यादा, और उसके बाद में ये अजीज मंजिल है लाइन नंबर 6 में ये ब्लॉक भरपूरी में ऊपर से ये कूद के गिर गई, इसके कारण इनका सर में जो है काफ़ी गंभीर चोट लगी है और शरीर भी पूरा चूर चूर हो गया है, जिसके वजह से इसकी मृत्यु हो गई है। क्या लग रहा है, दिमागी संतुलन क्या था? दिमागी ठीक है, तबीयत काफ़ी दिन से ख़राब थी और इसी कारण इनके हस्बैंड जो है बेंगलोर का टिकट उकट करा के रखे हैं लेके जाने के लिए डॉक्टर के पास, इस बीच जो है इनका आज ऐसा हो गया। क्या एज होगा इनका? 45 से 50 का लगता है। শহরের বিভিন্ন এলাকায় ছিনতাইয়ের ঘটনায় জড়িত 5 জন আসামিকে গ্রেপ্তার করেছে পুলিশ। গত কয়েক মাসে শহরের বিভিন্ন থানা এলাকায় ছিনতাই ও চুরির ঘটনা বেড়েছে, যার কারণে জেলা পুলিশ প্রতিনিয়ত মামলাগুলি নিষ্পত্তিতে লেগে রয়েছে। সংযোগ সে যে এই কেস মে হাম লোগো কো পুছাস করতে বক্ত দুসরে কেস কো খুলাসা হুয়া তো বেসিক্যালি ইসমে জো থানা মে লেভেল কি টিম হ্যায় আর DSP অর SP সিটি কে নেতৃত্ব মে ইসমে কাফি ঘন্টা পূর্বক পুছাস করতে হুয়ে तो 3 केस का हम लोग इसमें खुलासा किए और तीनों केस का जो लूटे गए
मोबाइल और पर्स वगैरह हम लोगों को बरामद हुआ है। पैसा तो लोग खर्च कर लिए लेकिन पर्स हम लोग को सही सलामत मिला है और कुछ मोबाइल मिला है। संगठित ग्रुप नहीं है मोबाइल चिंते वाला, तो ये बेसिकली जो जवान है मनचलन जवान लोग है जो जेल जा चुका है चोरी कांड में, बाहर आते हैं तो फिर अपना बाइक खरीदने के चक्कर में, बाइक में पेट्रोल भरने के चक्कर में ऐसे ऐसे कांड ये सुनसान जगह पे देखते हैं। कोई भी आदमी जो गाड़ी में बैठ के मोबाइल में बात करते हुए जाते हैं तो वो इन लोगों को टारगेट बनाते हैं। झारखंड श्रमिक बैनारे साक्षी स्थित जुबली पार्क गेटे झारखंड मजदूर यूनियन विगत बेश कयेक मास धरे टाटा स्टील और एर अंतर्गत अन्यान्य कम्पानीगुलिते दलित परिवार श्रमिक शोषण निये आंदोलन कर चले। पूर्व घोषित कर्मसूची अनुयायी टाटा जन्मजयंती अवसरे जुबली पार्क गेटर सामने एक दिवसीय धर्ना प्रदर्शन करा हय। श्रमिक यूनियनेर संरक्षक दुलाल भुइया बलेन जे शहरे श्रमिकदेर निये शोषणेर बिरुद्धे जामशेदपुरे आसा रतन टाटार दृष्टि आकर्षण करार जन्यई एई धर्ना प्रदर्शन करा हयेछे। जितने हमारे अप्रेंटिस मजदूर एससी एसटी वाले ओबीसी उन लोग को भी लड़ाई को हम लोग झारखंड मजदूर यूनियन ने लड़ रहा। आज जन्मदिन है टाटा साहब का और रतन टाटा साहब आए हैं जमशेदपुर में, हम लोग ये मामला को उनके तक पहुंचाना चाह रहे हैं प्रेस के माध्यम से, ताकि समाज के लोग जाने, दलित समाज के लोग जगे, यहाँ के आदिवासी समाज जगे, जो झारखंड मजदूर यूनियन हम लोग लड़ रहे हैं सबके लिए उनके लिए। हम लोगों के बाप दादाओं का सर्विस, हमारे बाप दादाओं का जो 30 वर्षों का जो सर्विस है वो सर्विस को हम लोग का रजिस्ट्रेशन है, अभी तक उन लोग नौकरी नहीं दे रहा। जामशेदपुर कदमा स्थित बार्ड बोईंग स्कूले 40 जन शिक्षक के अकारण बहिष्कार घटना श्रम मंत्रणालय पोछाय, যেখানে বিদ্যালয়ের অধ্যক্ষের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা নেওয়ার দাবি জানিয়েছেন বিদ্যালয়ের শিক্ষকরা। ये बोला गया कि आप लोग काम पॉजिटिवली नहीं कर रहे हो, जबरदस्ती ये हम लोग से मनवाया गया और इस तरह से, और कुछ भी मतलब जेन्युइन क्वेश्चंस पूछने पर भी वो बहुत मतलब मिसबिहेव किया करती थी। कौन करता था इस तरह का? प्रिंसिपल मैम मैनेजमेंट करता था। प्रिंसिपल मैम करती थी। क्या नाम है प्रिंसिपल का? डॉक्टर शुभश्री सरकार। उसके बाद हमें गलत एलिगेशंस लगा के हमें साइन करने को कहा गया, जिसका मतलब हम लोग को तो कोई बेसलेस कहा मतलब सारा मैटर था। आप ट्यूशन पढ़ाती हैं, ये है वो है, सारा गलत मैटर पे हमें साइन करवाया गया और हमें प्रेशराइज किया गया कि हम लोग खुद से रिजाइन दें, अदरवाइज साइन करिए या नहीं तो आप निकल जाइए गलत बातों पे। और लॉकडाउन के थ्रू तो बहुत सारे टीचर्स को जबरदस्ती बुलाकर काम कराया गया, हाफ पेमेंट दिया मांगा गया। बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं जिनके बच्चे हैं यहाँ काम करते हैं बढ़ते हैं, उनको भी यहाँ प्रेशराइज किया जा रहा है कि बच्चों पे प्रेशर होता है। हम लोग भी साल भर में हमारे ईएमआईज है, हमारी फैमिली है, वी आर अफेक्टेड विद दैट ऑल्सो। हमें कहीं नौकरी नहीं मिली पर साल भर में, तो इसका रीजन कौन है, कौन रिस्पॉन्सिबल है इसका? कोई तो नहीं है। और हम लोग बहुत से ऐसे टीचर्स भी है वहाँ जो काम कर रही है, जो बीएड भी नहीं की हुई है पर वो वहाँ काम कर रही है, पर हम मेहनत करते हैं, पर हमें यहाँ पे गलत एलिगेशन लगा के निकाला गया।